दोस्तों बात करेंगे बेनाड्रिल कफ सिरप। खांसी, सर्दी और गले में खराश, जुखाम में काम करता है बेनाड्रिल। 170 MRP। सुबह शाम लें। डिपेंड्रामाइसिन, एमिनो क्लोराइड, सोडियम साइट्रेट। सांस में भी काम करता है। बच्चों को दें 2.5 ml, बड़े लें 2 चम्मच। डॉक्टर की सलाह से लें। खांसी में बहुत लाभकारी है, इसे लें और इसके लाभ लें। धन्यवाद।